إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وقال الله تعالى أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. قرآن مجید کی جو آیات میں نے پڑھی ہیں ان کی روشنی میں چند باتیں فتنے سے متعلق آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. ہم تمہیں آزمائیں گے خیر کے ذریعے بھی اور شر کے ذریعے بھی، بھلائی کے ذریعے بھی اور برائی کے ذریعے بھی. اس آیت میں لفظ فتنہ آیا ہے. قرآن مجید میں 15 سے زیادہ تقریباً آیات ہیں جن میں فتنے کا لفظ آیا ہے. ہمارے یہاں اردو زبان میں فتنہ کہتے ہیں جھگڑے کو، فساد کو، انتشار کو، لیکن عربی زبان میں فتنہ آزمائش کے معنی میں اور امتحان کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما اموالکم واولادکم فتنہ، اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں مال اور اولاد عطا کی ہے اس کے ذریعے تمہیں آزمائے گا، تمہارا امتحان لے گا، آزمائش ہوگی. تو قرآن کریم میں جہاں جہاں لفظ فتنہ آیا ہے وہ انہی معانی میں ہے، آزمائش اور امتحان کے معنی میں آیا ہے. تو یہاں دنیا میں انسانوں کے ساتھ آزمائش اور امتحان کے معاملات ہوتے ہیں، اس کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں، مختلف شکلیں ہوتی ہیں، اور یہ آزمائش مال کے ذریعے بھی ہوتی ہے، اولاد کے ذریعے بھی ہوتی ہے، شہرت اور منصب کے ذریعے بھی ہوتی ہے، اور آزمائش اور فتنہ گمراہی کی صورت میں بھی داخل ہوتا ہے، اور بہت ساری خرابیوں کے ساتھ انسانوں کی زندگی میں آتا ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے ان تمام معانی اور مفاہیم میں اللہ تعالیٰ نے اس لفظ کا استعمال کیا ہے. جیسا کہ ایک آیت ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے متعلق بات کہی گئی کہ ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو آپ کی مخالفت کرتے ہیں،
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े की, आपकी सुन्नत की, आपके अमर की मुखालफत करते हैं, उनको डर जाना चाहिए कि कहीं उन्हें किसी आजमाइश में मुब्तला न कर दिया जाए या वो अदाब अलीम का शिकार ना हो जाए, शदीद तरीन अदाब में मुब्तला न कर दिए जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ इत्तबा और इताअत से मुतालिक बात कही है कि जो लोग इताअत रसूल से मुंह फेरते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी नहीं करते हैं, आपकी सुन्नत की कोई अहमियत उनकी नज़रों में नहीं है, तो उन लोगों को तंबीह की जा रही है कि उन्हें डरना चाहिए कि कहीं वो किसी आजमाइश में और किसी फितने में मुब्तला न कर दिए जाएं। इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान के शुरू में इस बात को बयान किया है, हुवल्लज़ी अनज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमात हुन्न उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ। लंबी आयत है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वही अल्लाह ताला है जिसने आप पर किताब नाजिल फरमाई जिसमें वाज़े और मज़बूत आयतें हैं जो असल किताब हैं और बाद मुतशाबे आयात हैं, बस जिन लोगों के दिलों में कजी है, फितना है, वो मुतशाबे आयतों के पीछे लग जाते हैं और फितने की तलब और उनकी मुराद की जस्तजू के लिए, हालांकि उनकी हकीकी मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई नहीं जानता, और पुख्ता और मज़बूत इल्म वाले यही कहते हैं कि हम तो उस पर ईमान लाए जो कुछ अल्लाह की तरफ से नाजिल किया गया है, और नसीहत तो अक्लमंद ही हासिल करते हैं। इस आयत में कई बातें बयान की गई हैं। क़ुरान करीम में दो तरह की आयात हैं, मुहकम आयात और मुतशाबे आयात। मुहकम आयात से मुराद ये है कि वो आयतें जो अपने माना और मफहूम में बिल्कुल वाज़े हैं, अहकाम से मुताल्लिक हैं, अंबिया के वाक़ियात पर मुश्तमिल हैं, हलाल और हराम से मुताल्लिक हैं, वो आयात आयात मुहकम कहलाती हैं। वो अपने माना और मफहूम में वाज़े हैं या सुन्नत के ज़रिए उनकी वजाहत हो जाती है, लेकिन कुछ आयात आयात मुतशाबिहात भी हैं जिनका माना और मफहूम आम तौर पर लोग नहीं जानते। मिसाल के तौर पर अलिफ लाम मीम, हा मीम, ये बाज़ सूरतों की इब्तदा में अलिफ लाम रा, अलिफ लाम मीम रा, ये आयात मुकत्तआत कहलाती हैं। इनका माना क्या है, अलिफ लाम मीम का माना क्या है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। हा मीम का माना क्या है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। ये आयात मुतशाबिहात हैं। तो जिन लोगों के दिलों में कजी है, जो फितने को दावत देते हैं, वो इन आयात के मानी और मफाहीम के पीछे पड़ जाते हैं और बाल की खाल निकालने लगते हैं। बाद ऐसे मसाइल भी हैं जैसे तकदीर का मसला। तकदीर के मसले के लिए अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म ये है कि जो कुछ बयान कर दिया गया है उसे उसी तरह मान लो। इसमें बहुत ज़्यादा जेर ज़बर मत करो, बहुत ज़्यादा हिंदी की चिंदी मत करो, जो कुछ कहा गया है बस उसे तस्लीम कर दो, कर लो कि तकदीर मिन जानिबिल्लाह है, उसकी अच्छाई और बुराई अल्लाह की तरफ से। इससे आगे ज़्यादा बहुत ज़्यादा छानबीन करने की कोशिश करोगे तो फिर वो बातें तुम्हारी अकल से ऊपर की, तुम्हारी समझ से बाला हैं, समझ में नहीं आएंगी, और नतीजा क्या होगा कि फिर आदमी गुमराही की तरफ चला जाता है। तो जो लोग फितने के तालिब हैं, फितना जिन लोगों को मतलूब है,
वो आयात मुतशाबिहात के पीछे लग जाते हैं। जैसा कि ईसाइयों का मामला रहा कि कुरान करीम ने हज़रत ईसा की पोजीशन वाज़े कर दी, मुहकम आयात में बयान कर दिया कि वो अल्लाह के नबी हैं, उसके बंदे हैं, मरियम के बेटे हैं, लेकिन जहां उनको कलीमतुल्लाह कहा गया है, जहां उनको रूहुल्लाह कहा गया है, उसके पीछे लग जाते हैं कि साहब इससे मुराद तो वो अल्लाह का बेटा हुआ, इससे मुराद तो ये हुआ, इससे मुराद तो वो हुआ। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। तो जो मुहकम आयात हैं उनको छोड़कर मुतशाबे आयात के पीछे लग जाना और उनके माना और मफहूम को अपनी अकल की कसौटी पर परखना और उसी के मुताबिक उनका हुक्म जान लेना, ये गुमराही है। तो इससे बचना चाहिए। इस आयत में एक बात ये कही गई है कि वर्रासिखून फिल इल्म, जो लोग इल्म में पुख्ता हैं, इल्म में रासिख हैं, यानी अहले इल्म, उलमा, और उलमा भी वो जो इल्म के अंदर पुख्ता हो, वर्रासिखून फिल इल्म, यकूलून रब्बना, वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं यकूलून आमन्ना, ये कहते हैं कि हम ईमान लाए जो कुछ अल्लाह ने नाजिल किया है, हम आयात मुहकमात पर भी ईमान रखते हैं और आयात मुतशाबिहात पर भी ईमान रखते हैं, जो कुछ अल्लाह की तरफ से आया है उस पर हम ईमान रखते हैं। वमा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब, और नसीहत हासिल करने वाले कौन हैं? अल्लाह ताला ने उनको उलुल अलबाब कहा है, वो अक्लमंद लोग हैं, दाना लोग हैं, समझदार लोग हैं, जो अल्लाह ताला के अहकाम से नसीहत हासिल करते हैं। तो हमें अक्लमंद बनना है या बेवकूफ़ बनना है, इसका इंतखाब हम अपने आप खुद करें कि हम किस कैटेगरी में रहना चाहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अहादीस में फितनों का ज़िक्र किया है। इब्ने माजा में एक हदीस है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, समीअतु मुआविया रदियल्लाहु अन्हु यकूल, समीअतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, लम यबका मिनत दुनिया इल्ला बलाउ व फितना। हज़रत मुआविया रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना है कि दुनिया में सिर्फ आजमाइश और फितना ही बाकी रह गया है। ये दुनिया जो है पूरी की पूरी ये आजमाइश की जगह है, यहाँ फितना और आजमाइश ही बाकी रह गया है। एक और हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सही मुस्लिम में है, अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला बादिरू बिल आमाल फितनन का क़िता लैल मुज़लिम युस्बिहुर रजुल मुमिना व युमसी काफिरा अव युमसी मुमिनन व युस्बिहु काफिरा यबीउ दीनहु बिअरद मिनद दुनिया, रवाहु मुस्लिम। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, बादिरू बिल आमाल, नेक आमाल को अंजाम देने में जल्दी करो, इससे पहले कि वो फितना आ जाए जो अंधेरी रात की तरह है, इससे पहले कि वो फितना आ जाए जो अंधेरी रात की तरह है। कैसा फितना होगा? युस्बिहुर रजुल मुमिना, सुबह को आदमी मोमिन होगा, वयुमसी काफिरा, और शाम को काफिर होगा। वयुमसी मुमिनन वयुस्बिहु काफिरा, शाम को मोमिन होगा और सुबह को काफिर होगा। इतना ज़बरदस्त फितना इस दुनिया में आने वाला है और उसकी कैफियत अंधेरी रात की तरह होगी। उस फितने के आने से पहले नेक आमाल अंजाम दे लो। और एक बात और कही गई है, यबी ओ दीनहु बिअरद मिनत दुनिया, वो अल्लाह ताला के दीन को दुनिया के एवज बेचना शुरू कर देंगे लोग। कैसा फितना होगा? ये है वो फितना कि अल्लाह के दीन को दुनिया के बदले में बेचना शुरू कर देंगे
और आज ये हो रहा है। आज दीन बेचा जा रहा है, दीन के नाम पर तिजारत हो रही है, दीन के नाम पर दुकानदारी हो रही है, दीन के नाम पर लोगों के साथ क्या क्या कुछ हो रहा है। आज इस दौर में ये सिलसिला बहुत ज़्यादा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में हमें मुतनब्बे फरमा दिया। एक और हदीस है सही बुखारी में, अन उसामा इब्न ज़ैदिन रदियल्लाहु अन्हुमा قال اشرف النبي صلى الله عليه وسلم على اطم من اطام المدينه فقال هل ترون ما ارى قالوا لا قال فاني لا ارى الفتن تقع خلال بيوتكم كوقع القطر رواه البخاري حضرت اسامه بن زيد رضي الله تعالى عنهما بیان کرتے ہیں कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के महलों में, जो सरदारों के महल वहाँ हुआ करते थे, एक महल पर चढ़े और आपने कहा, जो कुछ मैं देख रहा हूँ क्या तुम भी देख रहे हो? लोगों ने कहा, नहीं अल्लाह के रसूल, हम नहीं देख रहे। आपने फरमाया, मैं ये देख रहा हूँ कि फितना तुम्हारे घरों में इस तरह दाखिल हो रहा है जैसे बारिश के कतरे दाखिल होते हैं। इस तरह से फितना तुम्हारे घरों में दाखिल हो रहा है। और मेरे भाइयों, आज हर घर में फितना है, हर घर में फितना है। फितना क्या क्या है और किन किन सूरतों में है, आप अच्छी तरह उसको जानते हैं। एक और हदीस है बुखारी ही में, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हज़रत उमर मालूम करते हैं। अन हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु अन्हु قال قال عمر رضي الله عنه من يحفظ حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الفتنة। हज़रत हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन हज़रत उमर रदियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि तुम में से किसी शख्स को फितने से मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस याद है? हज़रत हुज़ैफ़ा ने कहा, हाँ मुझे याद है। यकूलु फितनतुर रजुल फी अहलिही व मालिही व जारिही तुकफ्फिरुहा अस्सलातु वस्सियामु वस्सदका। हाँ मुझे मालूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि आदमी आजमाया जाएगा माल के ज़रिए, औलाद के ज़रिए और पड़ोसी के ज़रिए। पड़ोसी के ज़रिए, माल के ज़रिए और औलाद के ज़रिए आजमाया जाएगा, फितने में मुब्तला किया जाएगा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसका कफ़ारा क्या है? इसका इदाला है नमाज, रोज़ा और सदका। जब आदमी नमाज की पाबंदी करेगा तो फितने से महफूज रहेगा, रोज़ा रखेगा, रमज़ान के अलावा भी नफली रोज़े हैं, तो फितने से महफूज रहेगा, और सदका करेगा तो फितने से महफूज रहेगा। उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, काल लैसा, नहीं असअलू अंधी, मैं इस बारे में तुमसे सवाल नहीं कर रहा हूँ, इस फितने के बारे में नहीं पूछ रहा हूँ। इन्नमा असअलु अनिल्लती तमूज कमा यमूजुल बहर, मैं उस फितने के बारे में तुमसे पूछ रहा हूँ जो समंदर की मौजों की तरह आएगा, उस फितने के बारे में पूछ रहा हूँ। काला, हजरत हुज़ैफ़ा ने फरमाया, व इन्न दून ज़ालिका बाबम मुग़लिका, व इन्न दून ज़ालिका बाबम मुग़लिका। उमर, वो फितना और आपके दरमियान एक दरवाज़ा है जो बंद है, वो फितना जो समंदर की लहरों की तरह आएगा, उस फितने और आपके दरमियान एक दरवाज़ा है जो बंद है। काला, हज़रत उमर ने फरमाया, फयुफ्तहू, क्या वो खोला जाएगा? वयुक्सरू, क्या उसे तोड़ा जाएगा? वो दरवाज़ा खोल दिया जाएगा या उसे तोड़ दिया जाएगा? हज़रत हुज़ैफ़ा फरमाते हैं कि युक्सरू, वो तोड़ दिया जाएगा।
قال ذاك اجدر الله يقلق الى يوم القيامه. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ دروازہ جب توڑ دیا جائے گا تو پھر قیامت تک فتنے برپا ہوتے رہیں گے, پھر وہ بند نہیں ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد خلفائے راشدین کا دور تھا. حضرت عمر کی شہادت کے بعد فتنوں کا دروازہ کھل گیا اور امت آج تک فتنوں میں مبتلا ہے, آزمائشوں میں مبتلا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ وہ جو دروازہ توڑ دیا جائے گا وہ پھر قیامت تک بند نہیں ہوگا, قیامت تک کھلا رہے گا, اور فتنے سمندر کی لہروں کی طرح, سمندر کی موج کی طرح فتنے آئیں گے. اب یہ فتنے کس طرح کے ہیں؟ آج ہم دیکھیں ہمارے معاشرے میں کس طرح کے حالات ہیں اور کس طرح کے فتنوں سے ہم لوگ دوچار ہیں. انٹرنیٹ کا فتنہ ہمارے دور میں, انٹرنیٹ کا فتنہ ہے. انٹرنیٹ کے ذریعے جہاں کچھ فائدے بھی ہیں, کچھ اچھے کام بھی ہیں, لیکن برائیاں زیادہ ہیں, اور آج نوجوان نسل اسی فتنے میں مبتلا ہے, اسی آزمائش سے گزر رہی ہے کہ جسے دیکھیے انٹرنیٹ اور اس پر جو کچھ مواد پڑا ہوا ہے سب کچھ ہے, کون سی برائی ہے جو اس پر نہیں ہے. بلا تشخیص کے اور بلا تفریق کے لوگ اس سے استفادہ کر رہے ہیں, اسے دیکھ رہے ہیں اور اس کو اپنی زندگیوں میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اسی طرح موبائل کا فتنہ ہے جو اسی سے جڑا ہوا ہے. آج آپ دیکھیں آپ کے گھر میں مہمان آ جائے تب بھی صاحب خانہ موبائل میں لگا ہوا ہے, چار آدمی گھر میں بیٹھے ہیں آدمی موبائل میں لگا ہوا ہے, چار کے چار موبائل میں لگے ہیں, بچے بھی, ماں بھی, باپ بھی, بہن بھی, فلاں بھی, فلاں بھی. اتنا بڑا فتنہ ہے یہ موبائل کا کہ آج کوئی اس سے بچا ہوا نہیں ہے الا ماشاء اللہ. آپ ٹرین میں سفر کریں, ہوائی جہاز میں سفر کریں, وہاں تو خیر بند کرا دیتے ہیں اعلان کر کے, میٹرو میں سفر کریں, کھڑا ہے آدمی تب بھی ایک ہاتھ سے اس نے ڈنڈا پکڑا ہوا ہے, دوسرے ہاتھ سے وہ موبائل میں لگا ہوا ہے. آس پاس کی پڑوس کی کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کوئی تکلیف میں ہے کہ راحت میں ہے. تو یہ حال ہمارا ہے, بچوں کی پڑھائی متاثر ہو گئی, ماں باپ بچوں پر دھیان نہیں دے رہے ہیں, ماں گھر میں باورچی خانے پر دھیان نہیں دے رہی. تو اس طرح کے حالات تو آج ہر گھر میں ہیں. تو انٹرنیٹ کا فتنہ اور موبائل کا فتنہ ہے. اسی طرح میرے بھائیوں ایک بڑا فتنہ اور ہے, علماء کی رہنمائی کے بغیر گوگل سے علم دین حاصل کرنا. گوگل پر گئے, کتاب نکالی, ڈاؤن لوڈ کی, اس کو پڑھنا شروع کر دیا, دو چار پانچ چھ کتابیں پڑھ لیں تو یہ سمجھے کہ صاحب اب مجھ سے بڑا عالم تو دنیا میں کوئی نہیں, اب مجھے کسی عالم سے رہنمائی کی ضرورت نہیں ہے, کسی سے مسئلہ پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں, میں تو خود دیکھ لیتا ہوں, خود سرچ کر لیتا ہوں. اب یہ آدمی جو ایک عام فرد ہے, کتنا علم ہے اس کے پاس, کتنا باریکیوں سے واقف ہے, آیات اور احادیث کا کیا مطلب اور کیا مفہوم نکلتا ہے کیا معلوم ہے اس کو. تو علماء کی رہنمائی کے بغیر آج جو لوگ عالم بنے ہوئے ہیں وہ گمراہی کا سب سے بڑا مرکز ہیں, اور وہ گمراہی دنیا میں پھیلا رہے ہیں. تو میرے بھائیوں, نوجوانوں, اس سے بچے, یہ بہت بھیانک اور ہلاک کرنے والا فتنہ. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جو بخاری میں ہے, فرمایا آپ نے کہ اتخذ الناس رؤوسا جهالا, ایک دور ایسا آئے گا کہ لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے, اپنا رہنما بنا لیں گے. فسئلوا فافتوا بغیر علم وضلوا وأضلوا, اور ان سے مسائل پوچھیں گے
मसला पूछेंगे और वो बगैर इल्म के फतवा देगा, खुद भी गुमराह होगा दूसरों को भी गुमराह करेगा। तो बगैर इल्म के दीनी मामलात में बोलना बहुत खतरनाक बात है। आदमी खुद भी गुमराह होता है दूसरों को भी गुमराह करता है। तो आज ये सिलसिला बड़े ज़ोरों पर है, ये फितना आज बहुत उरूज पर है। तो मेरे भाइयों, इस फितने से बचें, उलमाए हक से, उलमाए रब्बानीयीन से जुड़े रहें, किताब व सुन्नत को जानने वाले उलमा से अपने आप को करीब रखें और उनसे दीन की में रहनुमाई हासिल करते रहें। ये अपनी जगह बात है कि उलमा की तकरीम व ताज़ीम में गुलू ना करें। गुलू का मतलब क्या है कि किसी आलिम को नबी के दर्जे पर बिठा देना, किसी आलिम को सहाबी के मकाम पर बिठा देना, इससे बचें। मयाना रवि इख्तियार करें। उलमा की तकरीम ज़रूरी और लाजिम है और उनकी रहनुमाई भी ज़रूरी है दीन को सीखने के सिलसिले में, लेकिन किसी भी आलिम को अल्लाह रब्बुल आलमीन के मकाम पर न बिठाएं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम पर न बिठाएं, सहाबा के मकाम पर न बिठाएं। जिसका जो मकाम है उसको वहाँ रखें और एतदाल के साथ दीन की तालीमात पर अमल करें। तो उलमा से हमेशा दीनी मामलात में रहनुमाई हासिल करते रहें। एक फितना है शोहरत का फितना, शोहरत हासिल हो जाए, मेरा नाम हो जाए, मैं ऐसे काम अंजाम दूं कि मुआशरे में, सोसाइटी में, इलाके में लोग मेरी ही जय जयकार करें। यह भी बड़ा फितना है और ये भी आज के दौर में बहुत पाया जाता है। चाहे वो कोई समाजी नेता हो, समाजी काम करने वाला आदमी हो, उसे भी शोहरत चाहिए। कोई आलिम है तो उलमा में भी ऐसे लोग हैं कि जो शोहरत के तलबगार होते हैं और शोहरत चाहते हैं कि साहब हमारा डंका बजे इलाके में और लोग हमारे हल्का इरादत में शामिल हों और मेरी शोहरत हो। इसी तरह हर तबके में ऐसे लोग मौजूद हैं। ये फितना है, बहुत बड़ा फितना है, इससे बचें, शोहरत के फितने से बचें। इसी तरह एक और फितना है, वो है सबको खुश करने की ख्वाहिश रखना। ये भी फितना है। सारे लोग आपसे खुश हो जाए ये मुमकिन नहीं। अगर आपकी ये ख्वाहिश है कि सारे लोग आपसे खुश रहें तो फिर आप हक पर कायम नहीं रह सकते, फिर आपको हक और बातिल को आपस में मिलाना पड़ेगा, कुछ हक होगा कुछ बातिल होगा। आज अगर हम जायजा लें और पहले ज़माने में भी देखें, सारे लोग तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मुत्तफिक नहीं थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को सारी दुनिया में बसने वालों ने कबूल नहीं किया। आज भी है, आज भी हमसे ज़्यादा तादाद में लोग हैं जो इस्लाम पर नहीं हैं। तो ये ख्वाहिश रखना, चाहे वो किसी आलिम की हो, किसी नेता की हो, किसी रहबर की हो, कि सब मुझसे खुश रहें, ये ख्वाहिश भी फितना है। ऐसी ख्वाहिशात से तौबा करनी चाहिए। हम में से हर आदमी हक बात कहे, हक पर चले और हक को पहुंचाए लोगों तक। और जब आप हक पर रहेंगे तो यकीनन आपसे कुछ लोग नाराज भी होंगे, आपकी मुखालफत भी करेंगे और आपके खिलाफ भी खड़े हो जाएंगे। तो उससे घबराना नहीं चाहिए। अल्लाह अपने हक परस्त बंदों की मदद करता है, अल्लाह की नुसरत उनके शामिल हाल होती है। कुरान और हदीस में इसके बहुत सारे दलाइल हैं। तो इसलिए मेरे भाइयों, सबको खुश करने के चक्कर में न पड़ें कि सब खुश हो जाएं। और आज जो हमारे मुस्लिम मुआशरे में बुराइयां फैली हुई हैं, शिर्क है, बिदआत है, खुराफात हैं, रस्म रिवाज है, वो इसी वजह से कि उलमा अपना फरीदा अंजाम नहीं देते हैं, टोकते नहीं हैं, रोकते नहीं हैं, बोलते नहीं हैं कि मैंने बोल दिया तो साहब फलां साहब नाराज हो सकते हैं, अगर मैंने टोका तो फलां साहब नाराज हो सकते हैं। भाई नाराज हो जाएं, हो जाएं, फिर कुछ दिन में उनकी समझ में बात आ जाएगी, फिर खुश हो जाएंगे। लेकिन बात हक बयान करनी है।
बात सही बयान करनी है, किताब व सुन्नत की रोशनी में बात करनी है। तो इसलिए मेरे भाइयों, सबको खुश करने का जज्बा ये फितना है, इससे बचें। तो शोहरत हासिल करने का की ख्वाहिश, इससे बचें। और इन फितनों से महफूज रहने के लिए क्या करना चाहिए? अल्लाह के दीन की पाबंदी और इताअत व फरमाबरदारी, किताब व सुन्नत की रोशनी में ज़िंदगी गुजरे, सब्र व शुक्र की ज़िंदगी गुजरे, हलाल इख्तियार करें, हराम से इज्तनाब करें, और दुनिया में मसाइब और मुसीबतों पर अल्लाह का शुक्र अदा करें और सब्र करें, नमाज की पाबंदी करें, अज़कार की पाबंदी करें, तौबा इस्तग़फ़ार करें। ये वो ज़राए हैं जिन ज़राए को इख्तियार करके आदमी फितने से महफूज रह सकता है। अल्लाह ताला हम सबको हर तरह के फितने से महफूज रखे। इसके लिए दुआएं भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, उन दुआओं को पढ़ने का भी एहतमाम करना चाहिए। अक़ुल क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूह इन्नहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन, अम्मा बाद। आप हजरात को याद होगा, गुज़िश्ता जुमे मैंने नमाज में होने वाली ख़ताओं का ज़िक्र किया था कि नमाज पढ़ने वाले से नमाज में कौन कौन सी ख़ताएँ होती हैं। उसमें कुर्सी पर नमाज पढ़ने का भी ज़िक्र मैंने किया था कि कुर्सी पर नमाज उस सूरत में पढ़ी जा सकती है जब आदमी के साथ कोई माकूल उज्र हो। जो अरकान सही तौर पर अदा कर सकते हों उनको उसी तरह अदा करना चाहिए, जिन अरकान को अदा करने में उज्र है, दिक्कत है, परेशानी है, तो कुर्सी पर बैठकर या नीचे बैठकर आप उनको अदा कर सकते हैं। अब एक मसला ये भी है कि वो कुर्सी कहाँ रखी जाए, सफ़ के बीच में हो, दरमियान में या साइड में हो। तो जहाँ आपके लिए आसानी हो वहाँ आप कुर्सी रख कर नमाज पढ़ सकते हैं सफ़ के अंदर। सफ़ों को मिलाना बहुत ज़रूरी है, सफ़ मुकम्मल करना बहुत ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर बाद लोगों का ये ख़्याल है कि साहब कुर्सी वालों को एक साइड में होना चाहिए, दरमियान में कुर्सी न बिछाएं। चलें इस पर भी अमल कर लिया जाए, कोई हर्ज नहीं, लेकिन इसमें ख़राबी ये पैदा होगी कि अगर सफ़ मुकम्मल नहीं है, नमाजी कम हैं और कोने में जाकर कुर्सी वाले ने कुर्सी बिछा ली और दरमियान में फिर चार पाँच छः लोगों की जगह बाकी है, तो ये सफ़ मुकम्मल नहीं है और नमाज पढ़ने वालों की नमाज में नक्स होगा, कमी होगी, तो इससे बचें। अगर सफ़ मुकम्मल हो रही है ठीक है, किनारे पर कर लें, और अगर सफ़ मुकम्मल नहीं है तो फिर जहाँ आदमी आया है, जहाँ तक लोग आ गए हैं, उसके बराबर में कुर्सी बिछा लें और नमाज पढ़ें, कोई हर्ज नहीं। बीच में भी आप कुर्सी बिछा सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। तो सफ़े मुकम्मल करना बहुत ज़रूरी है, सफ़ों में बीच में खलल छोड़ना और जगह छोड़ देना ये नमाज के लिए बहुत बड़ी कमी का बाइस होगी और नमाज नाकिस हो जाएगी। तो इसका ध्यान रखें, और इस तरह के मसाइल में जैसा कि अभी मैंने अर्ज़ किया कि उलमा से रुजू हों, उलमा से रहनुमाई हासिल करें, अपने आप से अपनी अकल से घोड़े नहीं दौड़ाने चाहिए, और अपनी अकल का इस्तेमाल करके कि हाँ जी ऐसे भी हो सकता है, हाँ जी वैसे भी हो सकता है, ये सब नहीं करना चाहिए, बल्कि अहले इल्म से पूछना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको सही समझ अता फ़रमाए। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين المهديين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم انصر الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين والنصارى واليهود يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين
وَقْضِ الدَّيْنَ عَنِ الْمَدِينِينَ وَاشْفِ مَرْضَانَا وَمَرْضَى الْمُسْلِمِينَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ الْكَرِيمِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ